Hello everyone, this is Professor Jagdish Pimple from NIT Nagpur. I request you to kindly like, share and subscribe my YouTube channel and hit the bell icon so that you will get the live update notification about the channel. Thank you. Okay, so hello everyone. In the last lecture, we have already gone through the types of expression. We have seen three different types of expression, and fixed, prefix and postfix expression. In fixed, prefix and postfix expression, it is also called as an infix notation, prefix notation, and postfix notation. Okay. We have already gone through these three expressions. After that, we have already seen the operator precedence. It is parentheses are having the first priority, then exponential is having the second priority, then multiplication, division, and modulus is having the third priority, and plus minus is having the fourth priority. In case of multiplication, division, and modulus, so whichever operator comes first, that we need to execute first. Just a second. So in case of a multiplication, division, and modulus, all these three operators are having the same priority. It means that when we execute the particular expression, or when we evaluate or convert the expression from left to right, so from we are moving from left to right, in case of multiplication, division, modulus, whichever operator comes first, we have to execute first. That is, if multiplication comes first, so we need to execute multiplication. If modulus comes first, so we need to execute modulus. If divide operation comes first, so we need to execute the divide operation. If the multiplication are occur two times or three times, so whichever operator comes first, so we need to execute that operator first. That is, if we are having multiple multiplication operator three times, so your multiplication operator first time I have, you have to choose that one first. Okay. Likewise, plus and minus are having the same priority. So whenever operator comes first, we need to execute that operator. After that, we have seen how to evaluate the expression. Okay. So we have already seen these two examples. Okay. So this is nothing but an evaluation of expression. Okay. The examination, the question will be asked in the university examination in different ways. Like sometimes it may ask to evaluate a given expression. It means that you have to solve that expression. Okay. But sometimes the question will be asked like this: if the equation, sorry, instead of equation, it says, suppose the expression is given to you, and you will ask to convert that given expression into its some equivalent form. It means that suppose the expression is given in an infix format, you need to convert it into prefix. You need to convert it into postfix. Suppose the given expression is in prefix format, you need to convert it in fix. You need to convert it postfix. Suppose expression is given postfix format, so you need to convert it in fix and prefix, and vice versa. So the question will be different. That is, sometimes it will ask for the evaluation, sometimes it will ask for the conversion. So if you're talking about the conversion of expression, conversion of expression, so there is no need to evaluate the expression. Just what you have to do, whatever expression is given to you, you have to convert that expression into some equivalent form. It means that suppose infix area one, you need to convert it into postfix form. Suppose the given expression is postfix form, so you need to convert it into infix form. So that statement is given to you. That means आपको कौन सा कन्वर्जन करना है, किसका कन्वर्जन किस में करना है, दैट थिंग्स आर गिवन टू यू. ओके, एंड वी ऑलरेडी नो व्हाट इज इनफिक्स, व्हाट इज प्रीफिक्स एंड पोस्टफिक्स. इन इनफिक्स ऑपरेटर प्लेस इन बिटवीन द ऑपरेंड्स, इन प्रीफिक्स ऑपरेटर प्लेस बिफोर द ऑपरेंड्स, इन केस ऑफ पोस्टफिक्स ऑपरेटर प्लेस आफ्टर द ऑपरेंड. दैट मींस पहले उसके ऑपरेंड आएंगे, उसके बाद उसका ऑपरेटर आता है, दैट इज द पोस्टफिक्स. वी ऑलरेडी नो अबाउट दिस. नाउ व्हेन द क्वेश्चन विल बी आस्क्ड in the examination, suppose if the question will be asked only for 2 or 3 marks, so you have to convert the given expression into its equivalent form using a direct method. But the same question will be asked for more marks or asked for some more weightage, so you need to convert that expression using the stat. Or sometimes it may happen, it will directly ask in the examination, you have to convert the given expression into its equivalent particular expression using stat. For example, suppose
you have to convert the given infix expression into its equivalent postfix expression using stat. Using stat. So this particular example will be solved with the two different methods. One is direct method, that is just in front of you. The screen pe aapka ek example show kiya gaya hai. That is using a direct method. Okay. And another one is, suppose in the next slide we will see how we can convert a given expression into its equivalent postfix form using the stat. So using the stat, if the question will be asked or if it is mentioned in the question specific convert using the stat, so you need to use the concept of stat. By using a direct method, so you have to solve the particular example or you have to convert the particular expression using a direct method. So I will tell you in both ways how we are going to convert using a direct method and how we are going to use the stat method. Using the stat, how we are going to convert the given expression. We'll see one by one. Now, suppose here, conversion of infix to postfix expression using direct method. Suppose one expression is given to you. Suppose this expression is given to you. That is a plus b into d bracket complete exponential e minus f. Now, how many operators are given to you? When you see the expression, first of all, you need to find out how many operators are there. Okay, so there is one bracket. यहाँ पे एक ये bracket दिया हुआ, this one is one bracket. ये bracket के अंदर फिर से एक bracket है. After that यहाँ multiplication. After that there is an exponential symbol. After that again there is a bracket. So how many brackets are given to you? We have a two brackets. Major two brackets are given. ठीक है? ये आपका एक जो एक सबसे बड़ा वाला जो bracket है ये है यहाँ का. And this one is the second bracket. So according to rule, bracket will be solved first. So we need to solve the bracket first. So when we are going to solve the brackets, okay? So suppose if we will use this bracket first, this one, ये bracket यहाँ से यहाँ तक, we will solve this one. That is a plus b into d. Okay. So now if we are think on the bigger bracket, जो बड़ा वाला bracket अगर देखते हैं, तो उसमें भी क्या है? In that bracket there is an again bracket as well as multiplication operator. That means there is an one a plus b वाला जो bracket है वो है और उसके बाद एक multiplication वाला bracket है. एक बड़ा bracket है उसमें एक फिर से a plus b वाला bracket है और multiplication. So आपका जो a plus b वाला ब्रैकेट है वो पहले एग्जीक्यूट होगा या मल्टीप्लिकेशन वाला एग्जीक्यूट होगा? ऑब्वियसली द ब्रैकेट्स विल बी एग्जीक्यूटेड फर्स्ट. इट मींस दैट वी हैव टू एग्जीक्यूट दिस ब्रैकेट a plus b को हम लोग सॉल्व करते हैं. सपोज a plus b इनफिक्स में दिया हुआ है, सो a plus b का मैं पोस्टफिक्स निकालता हूँ. a plus b का मैं पोस्टफिक्स अगर निकालता हूँ, सो व्हाट इज द वैल्यू यू विल गेट और व्हाट इज द कन्वर्जन यू विल गेट a plus b पोस्टफिक्स. सो प्लस को आखिरी में लेकर जाओ, ए और बी को आगे लेकर आओ. दैट इज ए प्लस बी का आप क्या लिखते हो? ए बी प्लस. दैट मींस ए पर ए प्लस बी का पोस्टफिक्स अगर निकालते हो आप, तो ए प्लस बी का क्या आता है? ए बी प्लस. दैट मींस पहले आप ऑपरेंड लिखो. ऑपरेंड क्या क्या है? हाउ मेनी ऑपरेंड्स आर देयर? देयर आर टू ऑपरेंड्स ए एंड बी. तो ए एंड बी मैंने लिख दिया यहां पे. ए एंड बी का रिटर्न हो गया. आप लेट ऑपरेटर एंड ऑपरेटर इज प्लस. सो ए प्लस बी का पोस्टफिक्स क्या हुआ? ए बी प्लस. भाई अगर प्रीफिक्स अगर बोला जाता तो व्हाट इज द प्रीफिक्स ऑफ ए प्लस बी? ए प्लस बी का प्रीफिक्स क्या आएगा? प्लस ए बी. प्लस को सामने लेकर आ जाओ और आपके ऑपरेंड्स उसके बाद में आएंगे. ठीक है, गॉट इट? सो नाउ ए प्लस बी को हमने सॉल्व कर दिया, दैट इज ए बी प्लस. उसके बाद ये जो बड़ा ब्रैकेट था उसमें से हमने ए प्लस बी सॉल्व कर लिया. उसके बाद क्या बचा हुआ है यहाँ पे? मल्टीप्लीकेशन बचा हुआ. देन वी नीड टू सॉल्व दिस मल्टीप्लीकेशन. ठीक है, दैट मीन्स वी नीड टू सॉल्व दिस मल्टीप्लीकेशन. ये मल्टीप्लिकेशन को हम लोग सॉल्व करते हैं. ये मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करते हैं, सो वी आर हैविंग टू वैल्यूज. ठीक है, दैट इज ए प्लस बी ये कंप्लीट वैल्यू है, नॉट कंसीडर ए इज डिफरेंट, बी इज डिफरेंट, प्लस इज डिफरेंट, नॉट लाइक दैट. ठीक है, ए बी प्लस इज अ वन वैल्यू एंड डी इज अ अनदर वैल्यू. डी इज अ अनदर वैल्यू. सो ए बी प्लस इन टू डी. दैट इज फॉर एग्जाम्पल ए बी प्लस, अगर ये आपको मान के चलो एक्स है, ए बी प्लस ये एक्स है, एक्स इन टू डी. So what is the value? X into D का postfix क्या निकालोगे?
x d into दैट मींस x आने क्या था आपका ए बी प्लस था, ठीक है, और d आपने एज इट इज लिख दिया t, और उसके बाद मल्टीप्लिकेशन का सिंबल आपने लगा दिया, दैट इज ए बी प्लस d into, got it, दैट मींस दिस वन वैल्यू दैट कंप्लीट वैल्यू, उसके बाद ये आपका सेकंड ऑपरेंड, उसके बाद आपका ये मल्टीप्लिकेशन का सिंबल, दैट मींस कंसीडर, अगर नहीं समझ में आ रहा तो यू हैव टू कंसीडर दिस कंप्लीट वैल्यू एज अ x वैल्यू, दिस कंप्लीट वैल्यू एज अ x वैल्यू, x into d, x into d को हम लोग कैसे लिखेंगे, x d into, so what is x, x is nothing but a b plus, x is nothing but a b plus, so x is nothing but your a b plus, after that you can see a b plus t into, that is the whole conversion, after that then exponential as it is e minus f n, ये वाला पहला bracket तो पूरा आपने execute कर लिया. After that, the next one is the another next bracket is e minus f. Another next bracket is e minus f. So how you can write down e minus f? तो मैं postfix कैसे दिखूंगा? How we are going to write the e minus f postfix? Okay. So we'll take e f first, then minus symbol, operand first. उसके बाद उसका operator आता है. That means e minus f को अगर लिखना है तो पहले लिखेंगे e f minus. So e minus f का postfix क्या हुआ? E f माइनस, दैट मींस आपका ये भी ब्रैकेट सॉल्व हुआ, ये भी ब्रैकेट सॉल्व हो गया. नाउ फाइनली यू नीड टू सॉल्व दिस एक्सपोनेंशियल थिंग्स, ये एक्सपोनेंशियल सॉल्व करना है, ठीक है. अगेन एक्सपोनेंशियल के लिए अगेन ये आपका एक वैल्यू है और ये आपका दूसरा वैल्यू है, ठीक है. सो आपने ये एक वैल्यू पूरा लिख लिया ए बी प्लस बी इंटू, ये पूरा एक वैल्यू लिख लिया ये, ठीक है. उसके बाद व्हाट इज द सेकंड ऑपरेंड, सेकंड ऑपरेंड इज ई एफ माइनस, सो ई एफ माइनस लिख दिया, एंड व्हाट इज ऑपरेटर, ऑपरेटर इज एक्सपोनेंशियल, exponential किया, so that is the equivalent postfix expression for the given infix expression. So likewise, using a direct method, you need to convert the given infix expression into its equivalent postfix expression. Got it? That means a direct method. Now we'll see one more example. Now suppose one example is given to a plus b minus c into d. Now, what you are going to do? Conversion of infix to prefix. In the previous example, what we did? Conversion of infix to postfix. And now, in infix to, now here, we are going to convert the given expression into its equivalent prefix expression. And we already know, prefix mein kya hota hai? Prefix mein, aapka operator pehle aata hai, uske baad uske operand aate hai. That is, for example, a plus b अगर है, a plus b, इसका अगर आपको prefix लिखना है, so a plus b का prefix क्या आएगा? Plus a b, operator को पहले लिखे हो, उसके बाद उसके operands को डाल देंगे, that means a plus b का अगर prefix निकालना है, so what we are going to write? We have to write plus a b, likewise. Now, in this example, see, a plus b minus c into d. So, how many operators are there? We are having three operators. One is plus, another is minus, and next one is multiplication. Next one is multiplication. Now, which operation executed first? Plus है, minus है, multiplication है. तीनों में से पहला क्या होगा? पहला multiplication होगा. Multiplication is having the highest priority. So, first of all, we need to solve c into d. We need to solve c into d. So we are going to solve this one. C into d को हम solve करते हैं. तो c into d का अगर मैं prefix निकालता हूँ, c into d का prefix अगर निकालता हूँ, तो क्या आएगा? Into c d. Into को सामने लेकर आ जाओ, into को prefix में लेकर आ जाओ, उसके operand को उसके बाद में लिखो. So c into d का हम क्या लिखेंगे? C into d का हम क्या लिखेंगे? That is into c d. That is star c d. Okay? ये solve हो गया. Now अभी क्या-क्या बचा हुआ है हमारे पास? अभी फिर plus बचा हुआ है, माइनस बचा हुआ है और डिवीजन बचा हुआ है. सो इसमें से पहले क्या होगा? नाउ हियर वन मिस्टेक इज हियर, यहां पे डिवाइड बाय एफ है, जो मैंने यहां पे दिस चीज यहां पे कंसीडर डिवाइड बाय एफ, यहां पे एफ है, ए प्लस बी माइनस सी इनटू डी डिवाइड बाय, ठीक है. सो नाउ हाउ मेनी ऑपरेटर्स आर देयर? प्लस माइनस इनटू डिवाइड, प्लस माइनस इनटू डिवाइड में से पहले क्या होगा? इनटू होगा,
बल्कि इनटू और डिवाइड को सेम प्रियोरिटी है. सो इनटू और डिवाइड में से पहले क्या है, पहले इनटू आया, सो यू हैव टू चूज इनटू, दैट इज मल्टीप्लिकेशन यू नीड टू चूज. ओके सो वी हैव चूजन सी इनटू डी. सो सी इनटू डी का अगर मैं प्रीफिक्स निकालता हूं, सो व्हाट इज द प्रीफिक्स, प्रीफिक्स इज स्टार सी डी, दैट इज मल्टीप्लिकेशन सी डी. नाउ व्हिच ऑपरेटर्स आर रिमेनिंग, सो वी आर हैविंग थ्री मोर ऑपरेटर्स प्लस माइनस एंड डिवीजन, ये तीन ऑपरेटर्स बचे हुए. सो प्लस माइनस डिवीजन, आउट ऑफ दैट विच ऑपरेशन वी नीड टू एग्जीक्यूट, प्लस करेंगे माइनस करेंगे या डिवीजन करेंगे, सो वी नीड टू चूज डिवीजन, वी नीड टू चूज डिवीजन. सो वी हैव टू चूज दिस थिंग, वी हैव टू चूज ये वाला ऑपरेटर हम लोग चूज करेंगे डिवीजन. सो अगर मुझे डिवीजन परफॉर्म करना है, सपोज ये मुझे डिवीजन अगर परफॉर्म करना है, सो डिवीजन के लिए ये आपका एक वैल्यू है, रेडी स्टार सी डी, एक आपका वैल्यू है और एफ आपका एक वैल्यू है. बिकॉज डिविजन रिक्वायर टू ऑपरेंट्स, तो दो ऑपरेंट कौन से रहेंगे डिविजन के लिए, डिविजन के लिए दो ऑपरेंट कौन से रहेंगे, स्टार सी डी एंड वन मोर इज एफ. सो कंसिडर इज दिस वन इज एक्स वैल्यू, स्टार सी डी अगर आपका है एक्स वैल्यू, कंसिडर इट समझने के लिए, स्टार सी डी इज एक्स वैल्यू. सो एक्स डिवाइड बाय एफ, एक्स डिवाइड बाय एफ करोगे तो बड़े से आंसर मिलोगे, डिवाइड एक्स एफ ऐसा मिलेगा. ठीक है, that is suppose if you have a x value divide by f, so how you are going to write x divide f, top kya karoge, divide x iske baad jayega x aayega aur x aane kisko consider kiya tha humne, that is star cd, so x ki jagah star cd likho, so what you will get, theek hai, division, division star cd, that is the first operand and the second operand is f. So answer is division star cd f. So that is a complete one value. That is a complete one value. Okay. Now multiplication okay, division okay. So how many remaining? Plus operator and minus operator. Plus or minus में से सबसे पहले क्या execute होगा? We need to execute plus. So we need to execute plus. So in the second time we have to choose this one. A plus B. So A plus B का फिर क्या होगा? A plus B का मुझे prefix निकालना है. तो plus को सामने लेकर आ जाओ. Plus A B is the prefix of a plus b. So आपका a plus b का value क्या आया prefix में? That is plus a b. And finally, अभी हमारे पास क्या बचा हुआ? Finally, we have a single operator that is minus. अभी हमारे पास क्या बचा हुआ? That is ये पूरा एक plus a b एक value है और ये division into c d f एक पूरा एक value है. अभी हमें solve क्या करना है? Minus solve करना है. Minus solve करना है. तो minus को simply क्या करो? सामने लेकर आ जाओ. तो देखिए माइनस यहाँ पे आ गया और फिर आपका पहला ऑपरेंड कौन सा है? दैट इज प्लस ए बी, इट्स अ वन ऑपरेंड, तो प्लस ए बी लिख दिया. व्हाट इज द सेकंड ऑपरेंड? सेकंड ऑपरेंड इज डिवीजन इनटू सीडीएफ, डिवीजन इनटू सीडीएफ, तो यहाँ पे डिवीजन इनटू सीडीएफ. सो दैट इज अ फाइनल आंसर, दैट इज अ फाइनल प्रीफिक्स एक्सप्रेशन ऑफ द गिवन इनफिक्स एक्सप्रेशन. जो आपका इनफिक्स दिया हुआ है उसका आपका ये प्रीफिक्स वैल्यू प्रीफिक्स में कन्वर्जन किया है. सो लाइकवाइज वी हैव टू कन्वर्ट द गिवन एक्सप्रेशन इनटू इट्स इक्विवेलेंट गिवन फॉर्म using a direct method. So every time you have to concentrate on the operator precedence. कौन सा operator पहले करना? According to that you have to solve step by step. So you will get a answer. Okay, got it? Now the another example. Okay. Sometimes it may ask to convert the expression during inputs into postfix, but sometimes it will ask likewise, convert the given infix expression into its equivalent postfix expression using stack. Kya bola hai? Using stack. And already conversion of expression, it is one of the application of stack. Now, how we are going to convert the given expression into equivalent postfix expression using stack? Stack ka use karke, how we are going to convert the expression? इनफिक्स टू पोस्टफिक्स कैसे कन्वर्ट करेंगे? नाउ यू नीड टू फॉलो द पर्टिकुलर एल्गोरिथम. व्हाट एल्गोरिथम इज, व्हाटएवर एक्सप्रेशन इज गिवन टू यू, जो भी आपको एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है, यू नीड टू फुल्ली पैरेंथेसाइज द एक्सप्रेशन. आपको क्या करना है? उस एक्सप्रेशन को पैरेंथेसाइज करना है, यानी ब्रैकेट्स लगाना है. ब्रैकेट्स कैसे लगाते हैं? हाउ यू आर गिविंग द ब्रैकेट्स? Brackets we need to give according to the precedence of operator.
एक जो भी एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसमें से पहला ऑपरेशन कौन सा होगा उसको ब्रैकेट है, फिर सेकंड क्या होगा उसको ब्रैकेट, फिर थर्ड क्या होगा उसको ब्रैकेट, फोर्थ क्या होगा उसको ब्रैकेट, लाइक वाइज ऐसे करोगे यू विल वेरी इजी यू विल गेट अ कन्वर्जन वेरी इजी. एल्स यू कैन एड और यू कैन पुश द ओपनिंग ब्रेस एंड क्लोजिंग ब्रेस इन द एक्सप्रेशन. जो भी आपको एक्सप्रेशन मिला है वॉट एवर एक्सप्रेशन यू विल गेट यू हैव टू एड ओपनिंग ब्रेस दैट इज ओपनिंग ब्रैकेट and closing bracket to that expression. The very first step is you need to push the opening bracket and the closing bracket onto the expression. So that x is anything, any expression. कोई भी x नाम का expression आपको given है, it is in the infix form. x नाम का expression infix form में दिया हुआ है. So what you need to do first? So जो भी एक x नाम का expression होगा, जो भी ये x नाम का expression होगा आपका, कुछ भी हो सकता है, a plus b minus c divided by d into f, whatever, जो भी होगा, first of all you need to add the brackets. Else, you can give an individual bracket to the individual operator according to the precedence of it. ऐसा भी किया तो चलेगा. जो भी expression दिया होगा, ठीक है? So you have to give the individual bracketing also. It will get more easy to convert. Okay? The very first step. After that, the second step is push x from the left to right and repeat the step 3 to 6 for each element of x until stack is active. Whatever expression is given to you, suppose expression x is given to you. So always, whenever you are going to convert that expression, you have to scan the each and every symbol. जैसे आपको आपके पास एक expression दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे देखिए, the expression is given as a plus b in a bracket b into c minus d divided by e exponential of f into g into h. One expression is given to you. So this expression is given to you. The very first step is what? You need to add the bracket. So add a bracket yahan pe add karte hain, a bracket yahan pe add karte hain. And what you have to do? You have to give the numbering. Jaise ye pehla bracket hai to give the first number. This one a is the second, then plus is the third, then this bracket is fourth number pe, then b fifth number pe. तो ऐसे करते करते आप नंबरिंग कर दो. तो ये h जो भी आपका जो ब्रैकेट है लास्ट में जो भी नंबरिंग आएगा वो आएगा. That is how many total number of symbols are given here. ठीक है, कितने सिंबल्स है देखिएगा. That is first bracket 1, is 2, plus is 3, then 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Total 20 symbols are there. ये expression में total कितने symbols है? 20 symbols. Now you have to scan each and every symbol from left to right. That means you have to start scanning from here. आप लेफ्ट टू राइट वो पर्टिकुलर एक्सप्रेशन को स्कैन करो. लेफ्ट टू राइट एक्सप्रेशन को जब हम स्कैन करते हैं, ठीक है, दैट मींस स्कैन एक्स फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. जो भी एक्सप्रेशन दिया हुआ है, जो एक्स नाम का एक एक्सप्रेशन, डोंट बी कंफ्यूज, एक्स का कोई भी एक्सप्रेशन हो सकता है. सो यू हैव टू स्कैन दैट एक्सप्रेशन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. जब आप लेफ्ट टू राइट इस एक्सप्रेशन को स्कैन करते हो, सो यू नीड टू फॉलो द स्टेप नंबर 3 टू स्टेप नंबर 6. सो 3 टू 6 आपको क्या करना है, ये तीन चीजें आपको रिपीट करना है. ये तीन चीजें आपको रिपीट करना है. सो क्या क्या रिपीट करना है, ठीक है? स्कैन करते समय व्हेन यू आर गोइंग टू स्कैन अ पर्टिकुलर सिंबल, आप उस सिंबल को जब स्कैन करते हो, तो इफ एन ऑपरेंड इज एनकाउंटर, आप जब एक एक सिंबल को स्कैन करोगे, व्हेन ऑपरेंड इज एनकाउंटर, ऑपरेंड मींस वेरिएबल नेम, ऑपरेंड मींस कॉन्स्टेंट वैल्यू, व्हेन ऑपरेंड इज एनकाउंटर देन एड इट टू वाई. वाई इज नथिंग बट द पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन जो आपने टेबल बनाया हुआ है, ठीक है? सो जो आपका पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन हुआ होगा उसको y बोला गया है, ठीक है? कंसीडर इट, ठीक है? वी विल सी द टेबल आल्सो, ठीक है? सो y इज नथिंग बट योर, y इज नथिंग बट योर पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन, x इज नथिंग बट योर एनफिक्स एक्सप्रेशन. x क्या है? एक गिवन एक्सप्रेशन. y क्या है? जो आपका कन्वर्ट होकर एक्सप्रेशन आने वाला है, ठीक है? सो व्हेनेवर यू आर डूइंग द स्कैनिंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, स्कैन करते समय आपका स्कैनिंग सिंबल अगर ऑपरेंट है, तो यू नीड टू एड इट टू y. इसको आपको डायरेक्टली कहां पे डालना है? y में डालना है. दैट आपको कहां पे डालना है? एक्सप्रेशन में डालना है. जो भी आपका एक्सप्रेशन होगा उसमें डालना है, ठीक है? इट विल वेरी क्लियर व्हेन यू सी द एग्जांपल. आफ्टर दैट इफ द लेफ्ट पैरेंथेसिस एनकाउंटर, अगर लेफ्ट पैरेंथेसिस एनकाउंटर आता है तो पुश इट आउट ऑफ द स्टैक. पैरेंथेसिस आता है तो उसको आपको स्टैक के अंदर डालना है. दैट मींस लेफ्ट यानी लेफ्ट वाला मींस आपका ये ओपनिंग वाला, ओपनिंग वाला, यस, तरीके से जो है ओपनिंग वाला पैरेंथेसिस आता है, यू नीड टू पुश आउट ऑफ द स्टैक. आफ्टर दैट दैट इफ एन ऑपरेटर इज एनकाउंटर, अगर आपका ऑपरेटर इनकाउंटर होता है स्कैनिंग के दौरान, व्हेन यू स्कैन दिस एक्सप्रेशन एट अ टाइम ऑफ स्कैनिंग, अगर आपका ऑपरेटर आता है
ऑपरेटर अगर आते हैं तो आपको क्या करना है, देखिए रिपीटेडली पॉप अप फ्रॉम द स्टैक एंड एड इट टू बाय ईच ऑपरेटर ऑन द टॉप ऑफ द स्टैक व्हिच हैज द सेम प्रिसिडेंस और हायर प्रिसिडेंस देन द ऑपरेटर एंड एड ऑपरेटर इन स्टैक. व्हाट यू हैव टू डू, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस स्टेटमेंट, व्हेन ऑपरेटर इज एनकाउंटर्ड सिंपली यू हैव टू एड दैट ऑपरेटर इन द स्टैक. ऑपरेंड आता है तो यू नीड टू पुट इनटू द एक्सप्रेशन स्टैक और यू नीड टू पुट इनटू द बाय. ठीक है, बाय क्या है आपका पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन. ठीक है, व्हेन ऑपरेटर इज एनकाउंटर्ड, अगर ऑपरेटर एनकाउंटर्ड होता है सो यू नीड टू एड दैट ऑपरेटर इनटू द स्टैक, स्टैक के टॉप पोजीशन को उसको एड करते चलना. ठीक है, बट इफ when you add the particular operator onto the top of the stack and the remaining, if the already some operators are exist in the stack and if you are adding the particular operator and already existing operator is having the higher priority than the newly added operator, so you need to remove that operator into the remove that operator or the pop that operator and put it into the bar. So it is very much clear when we see the example. तो उस पर्टिकुलर ब्रैकेट को जो क्लोज कर रहा है वो क्लोजिंग में, यानी जैसे ये अगर आपका एक ओपन है और ये क्लोज है तो इसके अंदर जो कुछ भी ऑपरेटर आएंगे उसको आपको बाहर निकालना है. एंड दैट वुड बी इन अ रिवर्स ऑर्डर, दैट वुड बी इन अ रिवर्स ऑर्डर बिकॉज स्टैक में क्या होता है कि जो सबसे पहले आया उससे बाहर आएगा. लेट मी सपोज यहाँ पे ये ब्रैकेट में एक सिंबल है प्लस और एक सिंबल है माइनस. ठीक है, सो योर माइनस विल रिमूव फर्स्ट एंड उसके बाद में प्लस आएगा. समझ में आया, गॉट इट, बिकॉज वी आर यूजिंग द स्टैक कॉन्सेप्ट. स्टैक में जो आखिरी आया उससे पहले बाहर आएगा, जो पहले आया उससे आखिरी में बाहर आएगा. लाइकवाइज वी नीड टू फॉलो दिस इंस्ट्रक्शन बाय कन्वर्टिंग द इनपुट एक्सप्रेशन इनटू सिंबल एंड पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन इन स्टैक. नाउ वी विल सी द सिंपल एग्जांपल. You can see over here, for example, is given to you infix expression. A plus B, the expression given. Okay? The very first step is you need to follow. You have to put the brackets. Aapka ek pehla left parenthesis or right parenthesis aap add kar lo. Yani ek aapka pehla bracket yahan pe add kar do. Aur ek aapka last bracket yahan pe add kar do. Ye karne ke baad aap isko numbering kar lo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ye aap numbering kar lo. Numbering karne ke baad, what you have to do? You have to scan the each and every one symbol. Dekhi yahan pe symbol number hai. Yahan pe symbol number hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, up to 20, 20 symbols. And you have to scan the symbol. Okay? So what is the first symbol scan? First symbol scan, that is the opening brace. Opening brace. So you need to put into the stack. Agar aapka ye symbol operator hai, so aapne stack mein isko daal diya. Okay? Stack mein aapne isko daal diya. Okay? Yahan pe stack mein aapne isko daal diya. Positive expression mein puchhe kya? Nahi hai. Okay? Description mein likh diya start. Okay? Samajhne ke liye. After that, what is the next symbol? सेकेंड नंबर पे क्या है आपका ए है. सेकेंड नंबर पे ए है. सो ए क्या है आपका ऑपरेंड है. ए आपका ऑपरेंड है. जब भी ऑपरेंड एनकाउंटर होते हैं स्कैनिंग के दौरान सो यू नीड टू एड इनटू द एक्सप्रेशन डायरेक्टली. आप उसको पोस्टफिक्स में डाल दो डायरेक्टली. ठीक है, सो देखिए ए क्या है आपका ऑपरेंड है तो आप इसको स्टैक में डालोगे क्या नहीं. स्टैक में अभी भी क्या है आपका ओपनिंग ब्रेस ही है. फिर आपने क्या कर दिया पुश पर आपने पोस्टफिक्स में ए डाल दिया. ठीक है, ठीक है. कीप इन माइंड व्हेन द ऑपरेंड्स एनकाउंटर्ड डायरेक्टली पुट इनटू द एक्सप्रेशन. ए बी सी डी ए अगर एनकाउंटर्ड होते हैं तो डायरेक्टली आप उसको एक्सप्रेशन में डाल दो. लेकिन ऑपरेटर्स एनकाउंटर्ड होते हैं जैसे लाइक ब्रैकेट्स है प्लस है माइनस है जो भी ऑपरेटर्स एनकाउंटर्ड होते हैं इसको आपको स्टैक में डालते चलना. ठीक है, नाउ सी नेक्स्ट नेक्स्ट सिंबल इज प्लस. नेक्स्ट सिंबल क्या है प्लस. सो प्लस इज ऑपरेटर तो देखिए आपने स्टैक में प्लस डाल दिया. ठीक है, पहले ब्रैकेट था उसका प्लस आ गया उसमें. फिर से एक नेक्स्ट थर्ड सिंबल फोर्थ पे क्या है अगेन एक ओपनिंग जैसे तो अगेन इट्स अ ऑपरेटर. सो अगेन देखिए फिर से यहाँ पे स्टैक में एक ब्रैकेट चले गया. ठीक है, यहाँ पे फिर से एक ब्रैकेट ऐड हो गया. ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज बी. सो बी इज अ ऑपरेंड तो बी को आप स्टैक में डालोगे क्या नहीं. बी को आप कहाँ पे डालोगे पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन. देखिए पहले ए गया था अभी बी चलेगा. नाउ द नेक्स्ट इज सी. सॉरी बी हो गया. नाउ नेक्स्ट इज मल्टीप्लीकेशन. ठीक है, सो मल्टीप्लीकेशन है. सो मल्टीप्लीकेशन इज अ ऑपरेटर. सो ऑपरेटर को आपको कहाँ पे डालने चलना है स्टैक में. तो देखिए पहले स्टैक यहाँ तक पहुंचा था अभी आपने स्टैक में फिर से मल्टीप्लीकेशन ऐड कर दिया. यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन चले गया आपका पोस्टिंग एक्सप्रेशन एज इट इज. नाउ द नेक्स्ट सिंबल इज सी. तो सी इज ऑपरेंड. सी ऑपरेंड है तो आपको सी को कहाँ पे डालना पड़ेगा डायरेक्टली एक्सप्रेशन में. तो सी को आपने एक्सप्रेशन में ऐड कर दिया यहाँ पे. नाउ द नेक्स्ट सिंबल इज माइनस. नेक्स्ट सिंबल इज माइनस. अभी आपको नेक्स्ट सिंबल क्या डालना है माइनस डालना है. तो माइनस क्या है आपका माइनस ऑपरेटर है. लिसन वेरी केयरफुली.
माइनस आपका ऑपरेटर है, तो आपको इसमें स्टैक, आपको इसको स्टैक में डालना है। स्टैक में डालना है तो देखिए स्टैक में पहले से क्या है, पहले से है दैट इज ओपनिंग ब्रेस प्लस ओपनिंग ब्रेस एंड मल्टीप्लिकेशन। अभी यहाँ पे जब मैं माइनस डालता हूँ, यहाँ पे जब मैं माइनस डालता हूँ, सो थिंक आप जब नया ऑपरेटर डालते हो तो ऑलरेडी आपके स्टैक में जो आप ऑपरेटर डाल रहे हो उससे हाइयर ऑपरेटर कुछ है क्या, उससे हाइएस्ट प्रियोरिटी वाला ऑपरेटर कोई है क्या उस पर्टिकुलर ब्रैकेट के लिए। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे माइनस डालता हूँ तो यहाँ पे माइनस के पहले एक क्या लगा हुआ है, एक एस्ट्रिक सिंबल है, दैट मींस मल्टीप्लिकेशन वाला है। ठीक है, माइनस से मल्टीप्लिकेशन हाइएस्ट प्रियोरिटी है। तो आपको क्या करना है कि जब आप ये माइनस डालते हो तो माइनस डालते बराबर आपका यहाँ से ये मल्टीप्लिकेशन क्या होना चाहिए, मल्टीप्लिकेशन को आपको पॉप करना है, यानी पॉप करके कहाँ पे ऐड करना है, आपके पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन में। यानी जैसे ही आपका माइनस आया, ये माइनस आया तो माइनस जब आप यहाँ पे डालोगे तो आपने आपने देखा कि माइनस से ज्यादा मल्टीप्लिकेशन का ज्यादा वेटेज है। ठीक है, सो मैं पहले क्या करूंगा, मल्टीप्लिकेशन को बाहर निकालूंगा। ठीक है, सो मैं पहले मल्टीप्लिकेशन को बाहर निकालूंगा, तो देखिए मल्टीप्लिकेशन आपका यहाँ पे ऐड हो गया, ए बी सी मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, सो यहाँ पे आपका मल्टीप्लिकेशन ऐड हो गया, मल्टीप्लिकेशन आपने बाहर निकालिए और यहाँ पे आपने माइनस सिंबल, देखिए यहाँ पे आपने माइनस सिंबल को ऐड कर दिया। Got it? Now, the next symbol is again the opening brace. Opening brace है, तो देखिए यहाँ पे opening brace जिसे मैंने add कर दिया, ठीक है? Now the symbol is D. So अपने D है, D is the operand. तो operand है तो directly कहाँ पे डाल दिया? Postfix expression में डाल दिया. Then next is division. Division है, so division क्या है? Operator है. तो division operator है, तो हम कहाँ डालेंगे? उसको stack में डालेंगे, ठीक है? Division यहाँ पे डाल दिया, ठीक है? उसके बाद next है E. ठीक है, इज ऑपरेंट, ऑपरेंट तो डायरेक्टली कहाँ पे जाएगा, पोस्टफिक्स में जाएगा, तो यहाँ पे आ गया ई। उसके बाद क्या है आपका एक्सपोनेंशियल, तो एक्सपोनेंशियल क्या है, ऑपरेटर है, ये कहाँ पे जाएगा आपका एक्सपोनेंशियल, फिर आपका यहाँ पे जाएगा पोस्टफिक्स में, सॉरी आपका स्टैक में जाएगा। देखिए अभी अभी जब एक्सपोनेंशियल आया तो एक्सपोनेंशियल के पहले डिवीजन है, जब एक्सपोनेंशियल आता है, ठीक है, तो एक्सपोनेंशियल के पहले डिवीजन था, तो डिवीजन ऑलरेडी एक्सपोनेंशियल से लोअर कैटेगरी में आता है, लोअर प्रेसिडेंस है डिवीजन का, सो एज इट इज है, तो हमने निकाला क्या, जैसे पहले माइनस आया था तो माइनस के पहले वहां पे स्टार था, तो स्टार को हाईएस्ट प्रायोरिटी थी, ठीक है, रादर देन माइनस तो स्टार को बाहर निकाल दिया था। लेकिन अभी जब हमने यहाँ पे मॉड्यूलस ऑपरेशन, सॉरी आपका यहाँ पे एक्सपोनेंशियल आया, तो एक्सपोनेंशियल जब हमने यहाँ पे डाला, तो एक्सपोनेंशियल डाला तो इसके पहले क्या था, डिवीजन था, ये डिवीजन है, ठीक है, सो डिवीजन हमने बाहर निकाला कि नहीं, क्योंकि एक्सपोनेंशियल से डिवीजन को लेस प्रायोरिटी है, बिकॉज एक्सपोनेंशियल इज हैविंग द हाईएस्ट प्रायोरिटी। नाउ द नेक्स्ट सिंबल इज एफ, एफ इज अ ऑपरेंड, तो हमने F यहाँ पे डाल दिया, ठीक है, उसके बाद आपका एक ब्रैकेट क्लोज हो रहा है, एक ब्रैकेट क्लोज हो रहा है, इट्स वेरी केयरफुल, एक आपका ब्रैकेट क्लोज हो रहा है। सो जब क्लोज होता है ब्रैकेट तो यू डोंट हैव टू पुट इनटू द स्टैक, क्लोज हो रहा है दैट मींस समझने के लिए देखिए, आपको क्लोज है आपका ये ब्रैकेट, क्लोजिंग ब्रैकेट है, जब आप इसको ऐसे क्लोज करोगे, यहाँ पे जैसे उसको क्लोज कर दिया, मान के चलते यहाँ पे ऐसे क्लोज कर दिया, तो जब क्लोज करोगे तो जो जब दो ब्रैकेट क्लोज होते हैं, मैंने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया, व्हेन बोथ ब्रैकेट्स आर देयर, ओपनिंग ब्रैकेट एंड क्लोजिंग ब्रैकेट, दोनों में जो भी ऑपरेटर है वो आपको रिवर्स ऑर्डर में बाहर निकालना है, ठीक है, सो जब ये क्लोज हो जाएगा, जैसे आपको क्लोज ब्रैकेट मिला तो यहाँ से आपको पहले क्या निकालना पड़ेगा, यहाँ से पहले आपको ये यहाँ पे देखते हो, पहले आपको ये एक्सपोनेंशियल बाहर निकला, उसके बाद आपने क्या निकाला बाहर, यहाँ से डिविजन बाहर निकला, तो देखिए यहाँ पे ए बी सी इंटू डी एफ एक्सपोनेंशियल एंड डिवाइड। सो अभी ये इतना जो पोर्शन था वो पूरा आपने स्टैक से बाहर निकाल लिया, दैट इज जो ब्रैकेट वाला था, ठीक है, यानी अभी आपके स्टैक में क्या क्या बचा हुआ है, दैट इज ओपनिंग ब्रेस प्लस ओपनिंग ब्रेस माइनस, इतना बचा हुआ है। नाउ द नेक्स्ट स्कैनिंग सिंबल इज स्टार, नेक्स्ट क्या है, स्टार है, ठीक है, सो स्टार है तो ऑपरेटर है, यूनिट टू पुट इन टू द स्टैक, ठीक है, सो आपने इसको स्टार को स्टैक में डाल दिया। अगेन देखिए स्टार के पहले क्या है, माइनस दिख रहा है आपको, सो माइनस इज हैविंग द लेस प्रायोरिटी रादर देन द स्टार, तो एज इट इज रखिएगा, ठीक है, सो एज इट इज रखा हुआ दैट इज माइनस स्टार। इसके बाद क्या है जी, तो जी आपने डायरेक्टली कहाँ पे पुट कर दिया, स्टैक पे पुट कर दिया। उसके बाद फिर क्या है आपका ओपनिंग ब्रेस, ओपनिंग ब्रेस है, ओपनिंग ब्रेस है यानी अगर आपने यहाँ पे ऐसे लगा दिया आपने, तो आपका ये ब्रैकेट कंप्लीट हो गया, इतना ब्रैकेट कंप्लीट हो गया, जैसे ही ब्रैकेट कंप्लीट होता है तो उस ब्रैकेट के अंदर जो भी सिंबल हो गए, जो भी ऑपरेटर्स हो गए, उसको आपको क्या करना है, पोस्टफिक्स में भेजना है, कैसे, रिवर्स ऑर्डर में, रिवर्स ऑर्डर में मतलब पहले आप स्टार को बाहर निकालोगे, उसके बाद आप माइनस को बाहर निकालोगे, तो देखिए आपका स्टार और माइनस यहाँ पे ऑपरेट हो गया, ठीक है, राइट, फिर आपका कितना बचा हुआ है अभी स्टैक में, ओपनिंग ब्रेस एंड प्लस बचा हुआ है, ठीक है। नाउ नाइन्थ नंबर पे क्या है आपका, अगेन नाइन्थ नंबर पे आपका मल्टी, नाइनटीन नंबर पे आपका क्या है, मल्टीप्लिकेशन, नाइनटीन नंबर पे आपका मल्टीप्लिकेशन है, सो अगेन वी नीड टू ऐड मल्टीप्लिकेशन, देखिए मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे ऐड कर दिया, तो देखिए मल्टीप्लिकेशन ऐड किया, उसके पहले ऑलरेडी
प्लस है, तो प्लस इज हैविंग द लेस प्रायोरिटी रादर देन मल्टीप्लिकेशन, तो एज इट इज रखा हुआ, ठीक है। सो उसके बाद क्या है, एच है, ठीक है, तो एच इज अ ऑपरेंड, तो डायरेक्टली देखिए एच कहां पे डाल दिया, स्टैक में डाल दिया, सॉरी एक्सप्रेशन में डाल दिया। एंड फाइनली यहां पे आपका एक ब्रैकेट क्लोज हो गया, क्लोज हो गया, रखमिट ऐसे क्लोज हो गया, पूरा ऐसे क्लोज हो गया, ऐसे क्लोज हो गया, तो फिर आपका पहले स्टार स्टार बाहर निकलेगा, देखिए स्टार बाहर निकला हुआ, उसके बाद प्लस बाहर निकलेगा, ठीक है, यानी ये आपका पूरा कंप्लीट हो गया। फाइनली आपका स्टैक क्या हो गया, एम्प्टी हो गया, फाइनली स्टैक आपका एम्प्टी हो गया। सो ऑलवेज थिंक व्हेन व्हेन द ब्रैकेट इज क्लोज, ठीक है, सो जैसे ओपनिंग ब्रेस और क्लोजिंग ब्रेस, जैसे ही ब्रैकेट क्लोज हो गया, फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी यहाँ पे बताया था, जैसे ये एक ब्रैकेट आया और ये एक ब्रैकेट आया, तो इसके अंदर जो भी आपके ऑपरेट हो गए, यहाँ पे जो भी आपके ऑपरेटर होंगे, यहाँ पे ऐसे जो भी आपके ऑपरेटर होंगे, वो आपको रिवर्स ऑर्डर में बाहर निकालना है, इससे पहले ये बाहर निकलेगा, फिर ये बाहर निकलेगा, ठीक है। तो इतना पोर्शन आपका क्या हो जाएगा, इतना पोर्शन आपका स्टैक से पूरा बाहर निकल जाएगा। सो लाइकवाइज वी नीड टू कन्वर्ट द गिवन एक्सप्रेशन इनटू इट्स पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन यूजिंग द स्टैक। गॉट इट, होप एवरीबॉडी अंडरस्टूड द थिंग्स, हाउ वी आर गोइंग टू कन्वर्ट द गिवन इनफिक्स एक्सप्रेशन इनटू इट्स इक्विवेलेंट पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन यूजिंग स्टैक। So one more example is given here, over here, that is p divided by q minus r into h plus t. So same thing we have to repeat here. We have to use the same algorithm over here. How we are going to convert a given into this expression of this equivalent post this expression. So likewise we need to convert the expressions. So hope everybody understood everything, whatever we have explained or whatever we have learned today. Okay. So that is infix conversion of infix expression into postfix expression, its algorithm, and example related to conversion of infix to postfix within the stack. Hope everybody understood. So thank you, one and all. Thank you.